इतना बड़ा क्रैब है देखो, पोर्क फीट और पोर्क बेली देख रहे हैं ना, छोड़ा है सबको रोस्ट करके काट के। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा बदन जो 2-3 दिन से ख़राब लग रहा था, तो इसलिए अभी बहुत बारिश हो रहा है ना, तो बारिश वो सब का वजह से शायद से कफ एंड कोल्ड हो गया। तो ये सीज़न में परफेक्ट एक आपका बदन को हील करने का एक छू मंतर वाला एक मेडिसिनल सूप होता है, जो भी ट्रोटस का सूप होगा वो, जो ये समय जैसे आपका कफ एंड कोल्ड होता है, कुछ ये सीजनल जो फीवर वो सब फ्लू चलता है ना, तब ये सूप पीने से बोला जाता है कि बदन में जो भी छोटा मोटा बीमार है वो ठीक हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों को मेरा किचन में मैं दिखाने वाली हूँ कि पोर्क ट्रोटर सूप, एक्चुअली मैं बेली भी यूज़ करूँगी, पोर्क बेली भी यूज़ करूँगी, और ट्रोटर सूप कैसे बनाया जाता है अरुणाचली स्टाइल में वो मैं दिखाऊँगी। और अगर आप लोग का भी घर में कोई लव वंस बीमार है, तो कुछ भी ट्रोटर्स जैसे मटन का जो भी हो ट्रोटर्स लेके आप लोग बना सकते हैं एग्जैक्ट ये इंग्रेडिएंट्स को फॉलो करके। क्योंकि जो मैं इंग्रेडिएंट्स यूज़ करती हूँ ना, जैसे बेसिल्स होता है, वियतनामीज कोरिएंडर होता है, और ब्लैक पेपर, जिंजर प्लांट्स जो होते हैं ना, जिंजर लीव्स, वो सब बोला जाता है कि वो सब हील करता है। जब आप कफ एंड कोल्ड होता है तो वो सब बहुत मेडिसिनल होता है। तो वो सब यूज़ करके आप सूप कैसे बना के पी सकते हो, और कैसे आप लोग का बीमार को छू मंतर कर सकते हैं, तो वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए मेरे किचन में सॉरी, किचन में ऑलरेडी मेरे किचन में ही हूँ, और किचन में अभी मैं दिखाऊंगी। मैं जो मार्केट से खरीद के लेके आया था ना, वो सब भी मैं दिखाऊंगी। उसके बाद अभी आप लोगों को कुक करके मैं दिखाऊंगी। आप लोगों को अगर आप लोगों को पसंद आया तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं, और ट्राई कर आप लोगों को पसंद आने से मुझे कमेंट कर दीजिएगा नेक्स्ट। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ मैं मार्केट से क्या क्या लेने गया था, और मार्केट में क्या क्या मिलता है। तो यहाँ पे पीपा, यहाँ पे स्नेल्स, और यहाँ पे बहुत ज़्यादा बनाना फ्लावर्स वो सब था, और ये वाला जो मिचिंग का हम लोग ऑनियन जो बोलते हैं ना, और वहाँ पे किंग चिल्ली, और ये जो पपाया फ्लावर्स, और यहाँ पे वियतनामीज कोरिएंडर अगेन, और यहाँ पे ये वाला जो दिख रहा है ना, ये स्मोक ड्राई फिश जो था वो है, और यहाँ पे चाइव्स, और ये वाला जो पेत्तगी जो बोलते हैं हम लोग का डायलेक्ट में, ये जो तीता वाला जो उलाइसा के ना वो वाला, और यहाँ पे निगोम्बाग। और यहाँ पे ये जो जिंजर प्लांट देख रहे हैं ना, जिंजर स्टेम लीव्स, ये सब का यूज़ होता है, इसलिए मैं यहाँ से लिया। और अभी क्रैब लेने जा रही हूँ मैं। और यहाँ से ट्रोटर्स ले लिया। तो आज बनेगा ये पोर्क, ये बहुत बड़ा पीसेस में मैंने रखा है, मुकबंग करूँगी बोल के। ये पोर्क, और एक्चुअली ये पोर्क का फीट जो आज ये स्पेशल है, पोर्क का फीट इसका साथ में मैं बनाऊँगी। इसको मैंने पीसेस में टुकड़ा करने देते हैं कि फीट, तो आज इसको मैं अरुणाचली स्टाइल में बॉईल करूँगी। इसका वो नहीं करूँगी, मसाला वो सब यूज़ नहीं करूँगी, कुछ इंग्रेडिएंट्स जो मैं यूज़ करती हूँ ना हमेशा, वही करके इसको मैं बनाऊँगी। ये वाला इसका लास्ट टाइम आप लोग कोई खाने ना पता चला, ये वियतनामीज कोरिएंडर जो ना, इसका टेस्ट तो ऐसा होता है, गार्लिक, जिंजर, ब्लैक पेपर, उसका टेस्ट आता है। लेकिन ये गार्लिक जैसा इसका स्मेल वैसा नहीं आता है। स्मेल इसका बहुत ही यूनिक है, लेकिन टेस्ट जो क्या है कि बहुत ही पावरफुल वाला है। एग्जैक्ट हमने बोला ना, जिंजर का टेस्ट है, ब्लैक पेपर का टेस्ट है, और गार्लिक का टेस्ट है। अलग सा है ये कोरिएंडर जो ये पत्ता जो, इसलिए इसका मैंने पोट में भी ऊपर में लगा के रखा है मेरा टेरेस में, तो इसका यूज़ होगा। और मैंने मुझे पोर्क का सैलड भी बनाना है, तो पोर्क को पीसेस में काटेंगे, उसके बाद इसको काटेंगे। हम लोग का वहाँ पे बहुत ताई कमती ट्राइब जो अरुणाचल में इसका बहुत यूज़ करता है, तो हर जगह में ये अवेलेबल नहीं है हम लोग का में अरुणाचल में, तो वो साइड में थोड़ा सा नामसाई वो सब साइड में साइड से मिलता है। तो ये वाला जो मुझे यहाँ से मिला ना, तो मेरा खुशी जो
इतना ज़्यादा हम खुश थे, हमने सोचा था कि ये सब मिलेगा, क्योंकि एक बार ये मेरा मासी जो लाया था, इसका बाद वहाँ पे मम्मी जो गार्डन में लगाया तो मर गया। इसका ना बस चटनी, अगर आप ड्राई फिश भी होते हैं ना, हम लोग बमला वास बोलते हैं वो, और उसको चिल्ली को ना ऐसा करके पीस के भी खाने से भी ये बहुत टेस्टी, चटनी में भी ये बहुत टेस्टी होता है। उसके बाद पोर्क फिश वो सब में तो ये इंग्रेडिएंट्स जो क्या बोला है, स्टार मसाला हम लोगों का स्टार इंग्रेडिएंट्स होता है एक्चुअली, ये जो ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आज का मेन इंग्रेडिएंट्स यहाँ से बनेगा। और यहाँ पे भुज जोलोकिया, सबसे स्पाइसीस्ट चिली, किंग चिली, इसको किंग चिली का नाम से जाना जाता है ना, किंग चिली है। उसके बाद ये बॉईल होगा पेत्तगी। ये जो मास्टर्ड लीव होता है ना, ये मास्टर्ड लीव जो होता है नॉर्मल वाला, वो उससे ज़्यादा ये जो थोड़ा इसका बिटर होता है, ये जो करवा, इसका थोड़ा ज़्यादा करवा होता है ये वाला, जो ये बॉईल बनेगा मेरा फेवरेट। और फेवरेट इन द सेंस बॉईल में, बॉईल पट्टा ग्रीन वेजिस, हम लोग तो बहुत ग्रीन वेजिस खाते हैं ना, ये है। और तो इसका तो मैंने सेजवान, ये मेरा बहन खरीद के ईटानगर से दिया था, तो अभी सबको हम यहाँ पे प्रिजर्व करके रखा है। हो गया इसका 6 मंथ ऐसा कुछ हो गया क्या, 6 मंथ हो गया। उसका बाद से ये लास्ट टाइम का मेरा खरीदा वाला ऑनियर गुट्टी, वो सिजवान वाला मिचिंगा गुट्टी। उसका बाद मैं दिखाती हूँ चलो आप लोगों को कि एग्जैक्ट टेबल में क्या क्या है। ये जो टीटा वाला लाई साग है, हम लोग पेट्टा गई बोलते हैं इसको, पेट्टा ना, तो ये टीटा होता है, जो एक होता है ना वो क्या था, लाई साग, उससे ज़्यादा ये थोड़ा टीटा होता है। और यहाँ पे क्रेब है, और यहाँ पे ऑलरेडी मैंने जिंजर गार्लिक और सेजवान रखा है। और यहाँ पे बैम्बू शूट मस्त। और ये पोर्क का जो लेग होता है ना, उसको मैंने ऑलरेडी कुकर में थोड़ा सा वो करके रखा है, कुकर में इसको क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा सीटी बजाना आता है थोड़ा कुकर में। और इतना बड़ा पीसेस है ना, तो ये वो करने में भी इतना बड़ा है, वीडियो में जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं कितना बड़ा है। और ये सब पोर्क पीसेस, इसमें अभी इंग्रेडिएंट्स जाएगा, ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स में यूज़ नहीं करूँगी, वो बेसिल वो सब भी ज़्यादा यूज़ नहीं करूँगी। ये वाला वियतनामीज कोरिएंडर, इसका यूज़ होगा। और ब्लैक पेपर, ये बैम्बू शूट, और ये सुमेक पाउडर भी मैं यूज़ करूँगी। उसके बाद ये वियतनामीज कोरिएंडर, और ये मिचिंगा गुट्टी, जिंजर गार्लिक पेस्ट, ये वियतनामीज कोरिएंडर, ये रेड चिली, टोमेटो, और ये दिख रहे हैं ना ये वाला मिचिंगा गुट्टी, ये सभी गए। फोर्क फीट का ये जो देखो इतना पीसेस बड़ा है, तो ये है ना टोमेटो, उसको मुझे यहाँ निकालना है बाहर। उसका बाद इसका पेस्ट बना के फिर से यहाँ में डालना है। अब इसका टोमेटो का पेस्ट बनाना है, फिर इसको लेके यहाँ पे ऐड कर देना है। उसके बाद इसको मिक्स कर देना है। और यहाँ पे मेरा बॉईल बन के तैयार। और ये है, अभी क्रेप को करना बाकी है, उसके बाद हो गया मेरा कुकिंग। पसीना पसीना हो गया। अभी वो करेगा क्रेप को यहाँ पे। इतना बड़ा क्रेप है यहाँ पे। ये टोमेटो भी रोस्ट करूँगी मैं। देखो मेरा पोर्क, ये पोर्क फीट और पोर्क बेली, यहाँ में सेचुअन पेपर सब कुछ अर्ब्स यूज़ करके ऐसा बन गया है। और यहाँ पे है मेरा क्रेव, और यहाँ पे है पोर्क सैलेड जो मैंने वियतनामीज कोरिएंडर के साथ, और ये इसमें लाइन भी मैंने निचोड़ा है, सबको रोस्ट करके काट के डाला है। उसके बाद यहाँ में मेरा ग्रीन वेजिस, पत्ते गई और निगोम्बाक और किंग चिली, लाइम,
ये है मेरा बनके तैयार। देखिए तो ये वाला पॉट पीस है ना, इसने मेरा पेट गई। उसके बाद नियम बाग, इसका भी चटनी बना सकते, लेकिन ये दोनों को सिंपल रखना चाहता था क्योंकि ये तीनों बहुत ही ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स का साथ बना। सूप को देखो तो, A1 फिशेस को देखो इतना टेंडरली कुक हो गया। ओ माय गॉड, देखो तो पीसेस इतना टेंडर हो गया। ये ऐसा करने से हड्डी से मीट जो अलग हो जाएगा। जूम कर दीजिए तो कैमरामैन, देख रहे हैं ना, टेंडरली, इतना टेंडर से कुक हो गया। हम इसको पहले प्रेशर कुक किया ना, उसका बाद देखा ये सब है। ओ माय गॉड, जल्दी खाते, चलो चलो। मेरा प्लेट ऐसा दिख रहा है। और यहाँ पे सलाद, pork, सैलड को मिक्स करके, पोर्क वाला सैलड को एक निवाला लेगा और एक पत्ता लेगा। और ये वाला क्रेप, टेस्टी बना है। खुद बना रहा है और खुद बहुत एंजॉय कर रहा है। पोर्क पे